सो कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है अर्नव और आप देख रहे हैं द अनबॉक्सिंग ब्लॉगर। सो दोस्तों, आज का ब्लॉग बहुत ही अमेजिंग होने वाला है, क्योंकि आज के ब्लॉग में मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ एक बहुत ही शानदार एयरटेल एक्सट्रीम की। सो यार, एयरटेल एक्सट्रीम बॉक्स की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। सो दोस्तों, आज का ब्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग होने वाला है, तो इसे आखिर तक देखिए। अब आप पूछेंगे आपके पास एयरटेल एक्सट्रीम बॉक्स कहाँ से आया? सो दोस्तों, मेरा पहले वो लगा था तो मैंने अभी हटवा दिया, लेकिन मैंने उसे वापस नहीं किया। इसमें जो सामान आता है, एक छतरी आती है, एक बाकी तो डब्बा जब मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा तब मैं आपको दिखाई दूंगा। तो दोस्तों यार, चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सो दोस्तों, इस वीडियो पे सपोर्ट दिखाना, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही शानदार होने वाला है और बहुत ही इंटरेस्टिंग सीन होता है। सो दोस्तों, छोटी सी क्लिप देखिए, उसके बाद चलते हैं वीडियो की तरफ और उसके बाद करेंगे हम शानदार वाली अनबॉक्सिंग। तो चलिए हम चलते हैं वीडियो की तरफ। तो अब मैं करने वाला हूँ इसकी अनबॉक्सिंग। तो देख सकते हैं आप कितनी प्यारी पैकिंग में आता है ये, और यार इसमें बहुत सारे फीचर्स भी दिए हैं पीछे। सबसे पहले यहाँ पे नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो, Z5, यूट्यूब, एयरटेल एक्सट्रीम ऐप है, गूगल का प्ले स्टोर है इसके अंदर अवेलेबल। तो ब्रांडिंग, सो इसको जब ओपन करेंगे हम, तो यार ओपन करने के बाद हमने देखा तो यहाँ पे आपको इसको हाई थोड़ा स्लाइड करके पीछे कर दो। सो यार, यहाँ पे जब आप देखेंगे तो यहाँ एयरटेल की ब्रांडिंग दी हुई है और यहाँ पे एयरटेल का लोगो, यहाँ पे आप एयरटेल एक्सट्रीम लिखा रहेगा, यहाँ पे मेन बटन दिया रहेगा, यहाँ पे एंड्रॉइड का साइन और यहाँ डॉल्बी ऑडियो। बाकी देखा जाए तो यहाँ पे अपना केबल पोर्ट, यहाँ पे अपना 3 वीडियो पोर्ट, यहाँ पे अपना ऑप्टिकल SPDF, DIF, HDMI पोर्ट, USB पोर्ट, ईथरनेट पोर्ट एंड DC पोर्ट। सो यार, बस सेटअप बॉक्स में इतना था। बाकी मॉडल नंबर है ये HSW 402680L, मेड इन वियतनाम। इसमें है पावर बटन, रिकॉर्ड बटन, वाईफाई बटन। सो अभी इसको हम साइड में रख देते हैं। इसमें निकलता है एक अपना DC। अब इस बात करें DC की, तो ये DC है अपना AC 12 वोल्ट 2.5A आउटपुट का, और इसका इनपुट है 90-270 वोल्ट -50-60 हर्ट्ज। सो यार, ये तो बहुत ही मतलब पावर का है AC अडेप्टर, और इसकी कंपनी का नाम है मतलब HOTO कुछ लिखा है। तो यार अभी इसको भी रख देते हैं। देखिए, अपना ये निकलता है, जैसा कि मैंने बोला कि ये बहुत पुराना है। सो ये है इसकी पैकिंग, और ये है शानदार एयरटेल का रिमोट। सो यहाँ पे नेटफ्लिक्स, यूट्यूब और अमेज़ॉन प्राइम का वो दिया हुआ है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अभी वर्क नहीं कर रहा है, और बाकी तो हम ये पूरा अच्छा नया का नया रखा है भाई। किसी को चाहिए हो तो कांटेक्ट कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे। बाकी बस इसमें इतना ही था। बाकी नीचे HDMI केबल वगैरह होगी। सो दोस्तों, हमने निकाल ली थी पहले ही। तो ये डब्बे में इतना ही था। अब डब्बे के बाहर का देख लेते हैं। डब्बे का बाहर का देखने से पहले हम इसको रख देते हैं, इसकी अनबॉक्सिंग, क्लोज बॉक्सिंग करके दें। तो इसको रख दिया अपन ने फटाक से। तो दोस्तों, यहाँ पे मेरी इसकी क्लोज बॉक्सिंग हो गई है। सो यार, अब हमने ये डब्बे का ऊपर पढ़ते हैं, 1 बॉक्स टू रूल देम ऑल, मूवीज, एप्स, गेम्स, TV चैनल्स, ऑल इन 1 अमेजिंग बॉक्स, एयरटेल एक्सट्रीम। सो 4K इसका क्वालिटी आता है, गूगल असिस्टेंट है, एंड्रॉयड TV है भाई, पावर्ड बाय एंड्रॉयड TV की तरफ से पावर्ड है।
पीछे आते हैं तो पीछे यहाँ पे एयरटेल एक्सट्रीम लिखा आता है। कास्ट योर फेवरेट मूवी, शोज, गेम्स एंड स्पोर्ट्स विद बिल्ट इन क्रोमकास्ट। भाई इसमें क्रोमकास्ट बिल्ट है। यहाँ पे वॉइस सर्च होता है, आपके रिमोट पे दिया था। यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर है 5000 ऐप्स के साथ, ज़्यादा उससे ज़्यादा स्मार्टफोन से भी ज़्यादा, मतलब इसका डबल रिमोट है और गेम पैड फीचर भी है इसमें। 4K की एंटरटेनमेंट क्वालिटी है, डॉल्बी ऑडियो से ये सुपीरियर है। और यार दोस्तों ये तो इतना ही था दोस्तों। चलिए दोस्तों अभी मैं इसको रखता हूँ साइड में और फिर मैं आपसे लूँगा विदा। तो यार दोस्तों अभी इसके लिए इतना ही। चलिए अभी आपसे विदा लेने के टाइम आ गया है। सो यार दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट कर देना, और चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। मैंने देखा दोस्तों कि 61% लोग मेरा चैनल देखते हैं और उनमें से मतलब 61 लोगों ने देखा है लेकिन 38 लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे। यार क्या कर रहे हो भाई, आप चैनल देख रहे हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो। यार दोस्तों प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो, मुझे सपोर्ट करो, मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है दोस्तों। ऐसे सपोर्ट करते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू दोस्तों, नमस्ते दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।